अगर बात करते ही मुंह से बदबू आती है तो मैं इलायची हूँ। मुझे चबाओ, मैं सांस को फ्रेश करती हूँ और बदबू की जड़ को तोड़ती हूँ। अगर दांत में तेज दर्द उठता है और सोने नहीं देता तो मैं लौंग हूँ। मुझे दांत के पास रखो, मैं नसों को शांत करता हूँ और दर्द को दबा देता हूँ। अगर मुंह में छाले हैं और खाना तकलीफ देता है तो मैं शहद हूँ। मुझे सीधे लगाओ, मैं घाव भरती हूँ और जलन शांत करती हूँ। अगर दांत में कीड़ा लग गया है और सेंसिटिविटी बढ़ गई है तो मैं नमक हूँ। मुझे गुनगुने पानी में मिलाकर कुल्ला करो, मैं बैक्टीरिया साफ करता हूँ और दर्द कम करता हूँ। अगर दांतों पर गंदगी जम गई है तो मैं नीम हूँ। मुझसे दातून करो, मैं कीटाणु हटाता हूँ और दांत साफ रखता हूँ।